जय जोहार साथियों। ग्रीष्म काल में खास करके जब हमारे पास सब्जी साग भाजी की कमी होती है तो खेड़ा एक ऐसा भाजी है जो कि गांव स्तर पर ज़्यादा उगाई जाती है। साथियों, खेड़ा भाजी जो कि जरी भाजी के नाम से भी जानते हैं, और यह भाजी जिसका उपयोग गर्मी के दिनों में खासकर ज़्यादा होता है। साथ ही साथ इसकी उपयोगिता के साथ इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। गर्मी के समय में यह भाजी शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो एक लाइक ज़रूर करें साथियों, अपना कमेंट दें और सपोर्ट करें।